ZX, आप देख रहे हैं ZX गेमिंग स्टार और आज हम खेल रहे हैं सबवे सफर्स। मैंने अभी खेलना शुरू किया था, तो फिर अभी मेरे पास ज़्यादा कुछ है नहीं, और मैंने इसलिए सोचा कि हम सबवे सफर्स इसलिए खेल सकते हैं, और मैं मर गया इंट्रो की वजह से। मैं मर भी गया। वो ग्रेट, ओके ग्रेट। मैंने इसलिए सोचा कि हम सबवे सफर्स खेल सकते हैं क्योंकि अभी रिसेंटली मेरा दोस्त है creeper_341, उसने भी खेला था, तो मैं भी ट्राई कर सकता हूँ। एक्चुअली ये मेरा बहुत खेला हुआ है, मैं पहले भी खेलता था। मैं उसकी वीडियो का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और हाँ, मेरे पास ज़्यादा भी कुछ है अभी नहीं। आई थॉट अभी मैं माइनक्राफ्ट से थोड़ा ब्रेक ले लेता हूँ, तो सबवे सफर्स बहुत पुराना गेम है, 2012 का है, ऑल्दो काइंड ऑफ कूल। हाँ बहुत बढ़िया, टकरा गया। थोड़ा तेज भाग लो, तुम्हारे पीछे पुलिस वाला है। ये वो पीछे रह गया। ऑल्दो पुलिस वाला इतना मोटा कैसे है? सबवे सफर्स डजंट मेक सेंस समटाइम्स। डू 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 डू। Oh no, floating coins. Oh, उधर ग्लास था, मर गया। ग्रेट, ये है क्या चीज? ओप ओप ओप, आई डोंट वांट कॉपीराइट। हाँ, ऐड आ गया था, एंड आई डोंट लाइक कॉपीराइट, मुझे नहीं चाहिए। मैं एक्चुअली अभी अपने पीसी पे खेल रहा हूँ, वाइल मेरा जो दोस्त है वो अपने फोन पे खेल रहा था, तो मैं पीसी एडिशन खेल रहा हूँ, इसलिए वो थोड़ा डिफरेंट है उसके सबवे सफर्स से। दैट्स एक्चुअली वियर्ड, क्योंकि है तो सेम गेम बट एडिशन डिफरेंट है। और उसने मॉड्स भी लगा रखे हैं, तो आप प्लीज उसके चैनल को चेकआउट कीजिए। तो या मुझे भी सब्सक्राइब कीजिए, उसको भी सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप चैनल पे नए हो तो मुझे भी कीजिए, उसको भी कीजिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कीजिए। लेट्स गो मिस्ट्री बॉक्स। नहीं, बच गया। टू फॉर योर ईयर्स। मेरे कान बज रहे हैं अब। एक्चुअली नहीं बज रहे हैं, बस बहुत लाउड होता है। Let's see how far can I go. Wait, what? What the heck? What? Really? What? Seriously, what? ग्रेट, हम कुछ कर भी नहीं सकता। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय।